الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه إن النبي صلى الله عليه وسلم قال الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اللہ ولی الذین آمنو، اللہ رب العزت ولی اور دوست ہیں ان لوگوں کے جو ایمان لائے، اللہ ولی الذین آمنو اللہ ایمان والوں کے ولی ہیں، یخرجہم من الظلمات الی النور اور اللہ جس سے دوستی کرتے ہیں جس سے محبت فرماتے ہیں ان کو ظلمات سے نور کی طرف نکالتے ہیں، اندھیروں سے روشنی کی طرف لاتے ہیں، کفر اور شرک سے ایمان کی طرف لاتے ہیں، بدعات سے نکال کے سنت کی طرف لاتے ہیں، گناہوں سے نکال کر نیک اعمال کی طرف لاتے ہیں، جہنم کے راستے سے بچا کے جنت کے راستے پر لاتے ہیں، یخرجہم من الظلمات الی النور۔ اللہ رب العزت کی ولایت کی علامت اور نشانی یہ ہے کہ اللہ بندے کو کفر سے نکال کر ایمان کی نعمت دیں، اور پھر ایمان کی نعمت کے بعد اللہ گناہوں سے نکال کر تقویٰ اور دین کی نعمت عطا فرمائیں۔ جب یہ آیت کا مفہوم آدمی کے ذہن میں ہو تو پھر سمجھنا بہت آسان ہے کہ اللہ کا ولی کون ہے، اللہ کا ولی کون ہے، یہ سمجھنا بہت آسان ہے۔ جو شخص کافر ہو یہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ ولایت کے لیے ضروری ہے کہ مومن ہو، مومن اللہ کا ولی بنتا ہے، اور ایمان کے لیے سب سے پہلی شرط یہ کلمہ توحید کا اقرار ہے، لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ کے بارے میں حدیث پاک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، لا الہ الا اللہ لیس لہا دون اللہ حجاب، کہ اللہ اور کلمہ لا الہ الا اللہ کے درمیان کوئی حجاب اور کوئی پردہ نہیں۔ لا الہ الا اللہ عرش اعظم تک نہیں، رب عرش اعظم تک پہنچتا ہے۔ ایک ہے کسی عمل کا اوپر جانا، کسی نیک عمل کا اوپر جانا، اور ایک ہے کسی نیک عمل کا اللہ رب العزت کی ذات کے پاس رہنا بغیر حجاب کے۔ انسان کلمہ پڑھے تو مومن بنتا ہے، اور کلمے کی شان جو حدیث پاک میں ہے کہ اللہ اور کلمہ کے درمیان کوئی حجاب اور کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ اس کا معنی یہ ہے کہ جب کلمہ اور اللہ کے درمیان حجاب نہیں ہے تو جو شخص کلمہ پڑھ کے صاحب کلمہ پڑھ بنتا ہے، آپ خود اندازہ فرمائیں اس کو کس قدر اللہ کا قرب نصیب ہوگا۔
अब ये तो मुमकिन नहीं कि कलमे को अल्लाह का क़ुरब मिले और साहिब कलमा को अल्लाह का क़ुरब न मिले। ला इलाहा इल्लल्लाह बग़ैर हिजाब के अल्लाह तक जाए और कलमा पढ़ने वाला और अल्लाह के दरमियान हिजाबात रह जाएँ। बाज़ हिजाबात और पर्दे वो हैं जो नज़र आते हैं और बाज़ हिजाबात और पर्दे वो हैं जो नज़र नहीं आते। ख़त्म अल्लाह अला क़ुलूबिहिम व अला समिहिम, कुरान करीम में है, व अला अबसारिहिम ग़िशावा, अल्लाह कुफार के दिलों पर और कुफार के कानों पर मोहरें लगाते हैं। अब ये मोहर नज़र नहीं आती लेकिन लगी होती है, और कुफार की आँखों पर पर्दे होते हैं लेकिन नज़र नहीं आते। तो जिस तरह ये पर्दे ऐसे हैं जो नज़र नहीं आते कुफर की वजह से, तो जब आदमी कलमा पढ़ता है तो अल्लाह और बंदे के दरमियान ये जो हिजाब न आने वाले हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और फिर इंसान को अल्लाह का ताल्लुक माल्ला नसीब होता है। अल्लाह का ऐसा ताल्लुक मिलता है कि बंदा महसूस करता है कि मैं अल्लाह की माइयत में रहता हूँ। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो बात समझाई, अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, अल्लाह ईमान वालों के वली हैं, ईमान वालों के दोस्त हैं, ज़ुलुमात से निकाल के इनको नूर की तरफ लाते हैं, कुफ्र व शिर्क से निकाल के ईमान की तरफ लाते हैं। यहाँ एक बात समझें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लफ्ज़ नूर ज़िक्र फरमाया जो कि मुफ़रद है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़ुलुमात लफ्ज़ लाए जो जमा का है। अल्लाहु वलीयुल्लज़ीन आमनू युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, देखो ज़ुलुमात जमा है और अन्नूर वाहिद है, अन्नूर जमा नहीं लाए। ये नहीं फरमाया अल्लाहु वलीयुल्लज़ीन आमनू युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, ये नहीं फरमाया। नूर वाहिद लाए हैं और ज़ुलुमात जमा लाए हैं। इससे मालूम हुआ गुमराही का रास्ता एक नहीं है, गुमराही के रास्ते कई हैं और हक के रास्ते कई नहीं होते, हक का रास्ता एक ही होता है। हक मुतअद्दद नहीं होते कि ये भी हक है ये भी हक है, ना, हक का रास्ता सीधा होता है और गुमराही के रास्ते कई होते हैं। आप एक छोटी सी मिसाल समझें, एक ईमान है और एक कुफ्र है। ईमान नाम है नूर और कुफ्र ज़ुलुमात हैं। अब देखो कुफर की अकसाम हैं, ईमान की अकसाम नहीं हैं। आप कुतुब पढ़ें और किसी से आप पूछें कि जी ईमान की किस्में कितनी हैं, ये समझाने के लिए कि ईमान की सिफ्त मुफसल है सिफ्त मुजमल है, यानी एक ये कि आप खुलासा और एक तफसीर, तो ये किस्में नहीं हैं। लेकिन कुफर की अकसाम हैं कि जी कुफर की अकसाम कितने हैं, एक कुफर वो है जिसे जो कुफर इनकार खुला खुला काफिर है, एक वो है जो अंदर से कुफर हो जाहिर से मोमिन हो जैसे मुनाफिक कहते हैं, एक बंदा होता है जो हो काफिर और ख़ुद को मुसलमान की जैसे जिंदगी कहते हैं, एक वो है जिसने कलमा पढ़ा और इनकार कर दिया और जिसे मुर्तद कहते हैं। अब देखो कुफर की कितनी किस्में आ गई, एक काफिर मुनाफिक है, एक काफिर मुशरिक है, एक काफिर जिंदगी है, एक काफिर मुर्तद है। कुफर की अकसाम होती हैं लेकिन ईमान की किस्में नहीं हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान को नूर फरमाया और कुफर को ज़ुलुमात फरमाया। इसी तरह एक लफ्ज़ सुन्नत है और एक लफ्ज़ बिदत है। सुन्नत की किस्में नहीं होती, बिदात की किस्में होती, यानी ऐसा नहीं है एक अमल यहाँ सुन्नत हो और हो, दूसरे इलाके में जाएँ तो सुन्नत बदल जाए, तीसरे इलाके में जाएँ तो सुन्नत बदल जाए। दुनिया भर में सुन्नत की किस्में नहीं होती, सुन्नत एक ही होती है, लेकिन बिदात की किस्में होती हैं। हर इलाके की बिदत अलग होगी, पंजाब में जाएंगे अलग बिदात होगी, सिंध में जाएं अलग बिदात होगी, खैबर पख्तूनख्वा में जाएं अलग बिदात होगी, बलोचिस्तान में जाएं अलग बिदात है, लेकिन सुन्नतें नहीं बदलती। कि आप जब पंजाब में हों तो पगड़ी बांधना सुन्नत हो, और जब आप खैबर पख्तूनख्वा में जाएँ तो नंगे सर सुन्नत हो, सुन्नत एक ही रहती है, सुन्नतें तब्दील नहीं होती। इसलिए सुन्नत को अन्नूर फरमाया और बिदात को ज़ुलुमात फरमाया है। बिल्कुल कुरान करीम का आगाज़ हम सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं तो अल्लाह से एक दुआ मांगते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीन अनामत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन। एक रास्ता वो है कि जो सिरात मुस्तकीम है,
और सिरात मुस्तकीम रास्ता किन का है जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया, या कोई किस्में ज़िक्र नहीं फरमाई जिन पर खुदा ने इनाम फरमाया। और जो सिरात मुस्तकीम के मुकाबले में है वहाँ फरमाया गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलज़्ज़ालीन। तो सिरात मुस्तकीम वालों की एक ही किस्म है जिन पर खुदा ने इनाम किया, और सिरात मुस्तकीम से हटने वालों की किस्में हो गई, एक मग़ज़ूब की है और एक ज़ाल की है। इसलिए सिरात मुस्तकीम वाले अन्नूर हैं, ये देखो वाहिद है, और इससे हट के चलने वाले ज़ुलुमात हैं और कई रास्ते हैं। तो उसको जमा से ताबीर फरमाया, अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिससे मोहब्बत फरमाते हैं तो उनको ज़ुलुमात से निकालते हैं और अल्लाह उनको नूर की तरफ ले आते हैं। अब देखो ज़ुलुमत और नूर का आपस में तकाबुल है। इस पर मुझे एक इल्मी लतीफ़ा याद आया। इस्लामाबाद हम बैठे थे मौलाना फजल रहमान साहब दामत बरकातुम के पास, तो मौलाना फजल रहमान साहब ने अपना वाक़या सुनाया। मौलाना को मन लगे कि वो कासिमुल उलूम मुल्तान में मुदर्रिस थे, तो उनके पास चंद लड़के आए जो कि बिदअती थे। तो उन्होंने मौलाना से सवाल ये किया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर थे। तो मौलाना फरमाते हैं कि मैंने उनसे कहा कि तुम्हारा सवाल ठीक नहीं है, पहले सवाल ठीक करो फिर जवाब मिलेगा। मगर ये सवाल क्यों ठीक नहीं? मौलाना फरमाया तुमने पूछा कि हजूर बशर थे या नूर थे, तो नूर के मुकाबले में बशर नहीं होता, नूर के मुकाबले में ज़ुलमत होता है। अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। तो ज़ुलमत का मुकाबला नूर से है, नूर का मुकाबला ज़ुलमत से है। और आप मुझसे पूछ रहे कि हुज़ूर पाक नूर हैं या बशर हैं, इनका आपस में तकाबुल नहीं है। एक बशर भी हो और नूर भी हो ये तो हो सकता है, ज़ुलमत भी हो नूर भी हो ये नहीं हो सकता। बशर भी हो और नूर भी हो ये तो हो सकता है। आप कहते हैं फलां बंदे का चेहरा नूरानी है, अब देखो बशर है लेकिन चेहरा नूरानी है, इसका माना वो अमाल वो करता है कि जो नूर वाले हैं। तो एक शख्स अपनी ज़ात के एतबार से बशर हो और अपनी सिफात के एतबार से नूर हो तो बशर भी होगा नूर भी होगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हैं अपनी ज़ात के एतबार से और आप नूर हैं अपनी सिफात के एतबार से। कुरान करीम में है कद जाकुम मिनल्लाहि नूर, अल्लाह कुरान में फरमा रहे ब किताबुम मुबीन यहदी बिही। अब यहदी बिही अल्लाह बात में लाए हैं कि मेरा मोहम्मद नूर है लेकिन नूर ज़ात नहीं है, नूर हिदायत है। मेरा मोहम्मद नूर है लेकिन नूर ज़ात नहीं बल्कि नूर हिदायत है, और हिदायत एक सिफ्त है। इससे पता चला कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ात के अतबार से बशर हैं और अपनी सिफ्त के अतबार से नूर हैं। तो नूर और बशर जमा हो सकते हैं लेकिन नूर और ज़ुलमत जमा नहीं हो सकते। तो मौलाना ने फरमाया कि मैंने उनसे कहा कि तुम्हारा सवाल ठीक नहीं, बात तो बिल्कुल माकूल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बारे में बात चल पड़ी है तो आप समझ लें, बास आयात या अहादीस में आपकी ज़ात पर नूर का इस्तेमाल हो जाना इस बात की दलील नहीं है कि आप बशरियत से निकल गए। कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुन अव्वलु मा खलकल्लाहु नूरी, कि सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को पैदा फरमाया। तो लोग ये समझे चुके कुरान करीम और हदीस में आपको नूर फरमाया है लिहाजा आप बशर नहीं हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे कोई शख्स ये कहे कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये बशर नहीं थे। दलील क्या है कि खालिद बिन वलीद को सैफुल्ला कहते, अल्लाह की तलवार, तो तलवार तो बशर नहीं हो सकती, मालूम हो कि बशर नहीं थे। वो शख्स ये कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बशर नहीं थे, दलील उनको असदुल्ला कहते हैं अल्लाह का शेर, तो शेर तो बशर नहीं होता। अब हज़रत अली को असदुल्ला कहना इसका माना ये कि बशर नहीं थे, खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हो को सैफुल्ला कहना इसका माना कि बशर नहीं थे ना, उनकी ज़ात बशर है, अल्लाह की तलवार होना उनकी सिफ्त है। हज़रत अली की ज़ात बशर है और अल्लाह का शेर होना उनकी सिफ्त है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बशर है और नूर होना आपकी सिफ्त है।
तो आपकी सिफत का नूर होना अगर इस बात की दलील है कि आप बशर नहीं हैं, तो कल को जो बंदा कह देगा हत खालिद की सिफत का तलवार होना इस बात की दलील है कि बशर नहीं है, हत अली का अल्लाह का शेर होना इस बात की दलील है कि बशर नहीं है। आप कहेंगे भाई बशर होना उनकी ज़ात है और अल्लाह का शेर होना उनकी सिफत है। अली रज़ी अल्लाह अन्हु शेर क्यों कहते हैं? शेर का माना होता है दलेर, शेर का माना है वो दलेर थे इसलिए उनको शेर कह देते हैं। वे उस बात को अच्छी तरह ज़ेहन नशीन फरमा लें। अभी कुछ दिन कबल टोबा टेक सिंह से एक मौलाना का मुझे फ़ोन आया और पूछने लगे कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया था या आपका साया नहीं था। ये मुस्तकिल बातें समझाने वाली हैं रबीउल अव्वल से पहले, क्योंकि रबीउल अव्वल में मसाइल नहीं छिड़ना होता है, तो रबीउल अव्वल से पहले बातें समझा दे तो बहस ख़त्म हो जाती। नगा जी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया था या साया नहीं था? मैंने कहा था भी और नहीं भी था। मुझे कहते ये क्या था भी और नहीं भी था? मैंने वैसे उनसे कहा कि मौलाना आप मसला जो पूछ रहे हैं तो आप टोबा से सरगोधा आ जाएं, तीन दिन का कोर्स कर लें, तीन दिन का नहीं तो इसी मसले की तहकीक के लिए आ जाएं ताकि आपका शौक बन जाए। लोग तैयारी करते हैं और जब आपको मसला पूछता है तो आप हमें फ़ोन कर देते हैं। आप कितने फ़ोन करेंगे? आपका मुझसे रबता है, मरकज़ आएंगे तो आपका रबता मुझसे नहीं 35 उलमा से होगा, 20 से होगा, तो आपके पास 20 फ़ोन आ जाएंगे ना। खैर ये बात आप भी अच्छी तरह समझ लें कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए मुबारक के बारे में रिवायात दो किस्म की है। बाज़ रिवायात से साबित होता है कि आपका साया था और बाज़ रिवायात से साबित होता है कि आपका साया नहीं था। इन दोनों रिवायात को, दोनों किस्म की रिवायात को जमा करने का सबसे आसान उसलूब, सबसे आसान तरीक ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज़ खसाइस थे, खसूसियात थी, मोजज़ात थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिन रिवायात में साया नहीं था इसका माना यह है कि आपका मोजज़ा था कि आपका साया नहीं था, और जिन रिवायात में कि आपका साया था, अब वो साया कब होता? जब आप बाहर निकलते, आपके ऊपर सूरज पड़ता, तो जब आप बाहर निकलते सूरज निकलता तो आप बग़ैर लिबास के नहीं होते, आपने लिबास पहना होता था। तो जब सूरज आपके जिस्म अथर पे पड़ता आपके और जिस्म अथर के दरमियान कपड़े हायल होते और कपड़ों का तो साया था। इसलिए जिन रिवायात में कि साया नहीं था इसका माना कि आपका मोजज़ा था, और जिन रिवायात में था कि आपका साया था इसका माना यह था कि आप जिस अथर पर जो कपड़े थे उसकी वजह से साया भी था। इसलिए साया होने वाली रिवायतें भी ठीक है और साया न होने वाली रिवायत भी ठीक है, और झगड़े की बात तो है ही नहीं। और बाज़ लोग रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साया न होने से दलील पकड़ते हैं कि आप बशर नहीं थे, क्यों? आप नूर थे और नूर का साया नहीं होता। हालांकि ये बात भी गलत है कि नूर का साया नहीं होता। सही बुखारी में ऐसी रिवायतें मौजूद हैं मलाइका के बारे में कि मलाइका अपना पर फैलाते और पर का साया होता है, अगर मलाइका तो नूर है वो तो बशर नहीं है। हदीस पाक में है कि सब आतों युज़िल्लुहुमुल्लाहु फ़ी ज़िल्लिही यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु। अल्लाह क़यामत के दिन सात किस्म के बंदों को अपना साया नसीब फरमाएंगे जब इसके अलावा कोई और साया नहीं होगा। तो अल्लाह तो बशर नहीं है, फिर अल्लाह का साया कैसे हो गए? अब साया कैसे है वो अल्लाह की शान के लायक है, मुतशाबिहात में से हम इसमें बहस नहीं करते। हम इतनी बात साबित करना चाहते हैं कि फरिश्ते नूर हैं, साया फिर भी साबित है। अल्लाह की ज़ात नूर है और इस हदीस में साया है, वो मुतशाबिहात में कैसे हम उस पर कोई बात नहीं करते। इतनी बात मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि साया न होने से ये दलील पकड़ना कि बशर है ये बुनियाद बिल्कुल गलत है। मेरी आप गुजारिश से माया तारी। खैर ये तो मसला चला इस बात पर कि नूर और ज़ुलुमात का जिक्र आया। अल्लाह वलीयुल्लज़ीन युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमात इलन्नूर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वली हैं ईमान वालों के, और वलायत का तकाजा ये है कि अल्लाह इनको ज़ुलुमात से नूर की तरफ लाते। अब देखो बात अच्छी तरह समझना, ये अल्लाह की वलायत का तकाजा क्यों है कि अल्लाह ज़ुलुमात से नूर की तरफ लाते? ऐसा क्यों है? अल्लाह की दोस्ती जिससे लग जाए अल्लाह ज़ुलुमात से निकाल के नूर की तरफ लाते हैं, उसकी वजह यह है कि देखें अगर आपकी किसी आदमी से दोस्ती है तो आप दोस्त को वो चीज़ देंगे जो आपके यहाँ महबूब है।
आप दोस्त को वो चीज़ देंगे जो आपकी ख़ास चीज़ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को महबूब ज़ुल्मत नहीं है, अल्लाह को महबूब नूर है, और अल्लाह की ज़ात अक़दस में शुबह ज़ुल्मत भी नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात सरापा नूर है, अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़। तो जो बंदा कलमा पढ़ के मोमिन बनता है, हदीस पाक में है कलमा और अल्लाह के दरमियान कोई रुकावट नहीं है। और अल्लाह कौन है? अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़। अल्लाह कौन है? नूर है। तो जो बंदा कलमा पढ़ता है, कलमा और अल्लाह के दरमियान कोई हिजाब नहीं है, कोई पर्दा नहीं है। और अल्लाह कौन है? अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़, अल्लाह नूर है। तो जो शख्स कलमा पढ़ के मोमिन बनेगा, अल्लाह उसको विलायत अता फरमाएंगे, तो अल्लाह उसको अपनी ज़ात की तरफ लाएंगे, और अल्लाह की ज़ात नूर है। इसलिए फरमाया, जो मेरा कलमा पढ़े मैं बग़ैर हिजाब के अपनी तरफ लाता हूँ, तो जो कि मैं नूर हूँ, इसलिए ज़ुल्मात से निकाल के अल्लाह नूर की तरफ ले जाते। और बंदा जितना खुदा के करीब होता है, इतना बंदा ज़ुल्मात से निकल के नूर की तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है। अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। यहाँ अल्लाह की विलायत का तस्करा किया है हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी नबरअल्लाह मरकदहू ने इन औलियाउल्लल मुत्तकून इस आयत के तहत लिखा है कि विलायत की दो किस्में हैं। एक है विलायत आमा, जो बशर्ते ईमान मिलती है, और एक है विलायत खासा, जो ईमान के बाद बशर्ते तकवा मिलती है। महज ईमान हो तो विलायत आमा है, और ईमान के बाद गुनाह छोड़े और नेक अमाल करे तो विलायत खासा है। अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू, अल्लाह अहले ईमान के वली हैं। और विलायत किस दर्जा की है? अगर ईमान होगा और साथ गुनाह होंगे तो ये विलायत आमा होगी, और अगर ईमान होगा और गुनाह छोड़ देगा तो ये अल्लाह की विलायत खासा होगी। हम जब भी अल्लाह से दुआ मांगें, अल्लाह से विलायत आमा नहीं, अल्लाह से विलायत खासा मांगें। या अल्लाह, तो हमें अपनी दोस्ती और मोहब्बत और विलायत अता फरमा, लेकिन विलायत आमा नहीं, बल्कि अल्लाह तो विलायत खासा हमें अता फरमा। और विलायत खासा मिलती है गुनाहों को छोड़ देने से। एक आम दोस्ती है, हर ईमान वाला अल्लाह का दोस्त है, लेकिन आम दोस्त है। और जो गुनाह छोड़ के तकवा इख्तियार करता है, वह अल्लाह का दोस्त आम नहीं होता, बल्कि अल्लाह का दोस्त वो ख़ास होता है। अल्लाह हम सब को अपनी विलायत खासा अता फरमा दे, अल्लाह में अपनी मोहब्बत और अपनी दोस्ती अता फरमा दे। और ये बात ज़ेहन नशीन फरमा लें कि जब अल्लाह की विलायत मिलती है, उसकी अलामत क्या है? अल्लाह की विलायत की एक अलामत ये है कि बंदा गुनाह छोड़ता है, और जो जो विलायत हासिल होती जाती है, तो गुनाह उसके ज़्यादा छूटते हैं। तो जिस बंदे के गुनाह छूटने शुरू हो जाएं, वो समझे कि मुझे अल्लाह की दोस्ती और अल्लाह की विलायत मिल रही है। जो जो गुनाह छूटते जाए, नंबर दो, विलायत की अलामत ये है उस शख्स से अल्लाह के नेक बंदे मोहब्बत फरमाते हैं। किसी शख्स से अल्लाह के नेक बंदों का मोहब्बत करना, ये इस बात की दलील है कि अल्लाह को उसकी विलायत मिल रही है, अल्लाह को इसकी मोहब्बत, इस बंदे को अल्लाह की मोहब्बत मिलना शुरू हो गई है, इसे नेक बंदे मोहब्बत फरमाते हैं। दोस्त तो हमने बनाना ही है, बुरे आदमी की बजाय अच्छा दोस्त बना लें, बुरे आदमी की बजाय नेक आदमी को दोस्त बना लें। तो अल्लाह हम सबको ये दोनों नेमतें अता फरमाए। अल्लाह गुनाहों की लानत से जान छुड़ा दे, अल्लाह तकवे की नेमत अता फरमा दे, और अल्लाह हमें औलिया अल्लाह का महबूब तरीन शख्स बना दे। हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी नबरअल्लाह मरकदहू से एक आदमी ने मसला पूछा। मसला क्या? एक बात पूछो। उसने कहा, आप ये फरमाएं कि बंदे को जो विलायत मिलती है, ये बात समझने वाली है, बंदे को विलायत जब मिलती है तो अचानक मिलती है या आहिस्ता आहिस्ता मिलती है? वली अचानक बनता है या आहिस्ता आहिस्ता बनता है? हकीमुल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह फरमाने लगे, जब बंदा नाबालिग से बालिग होता है तो आहिस्ता आहिस्ता होता है या अचानक होता है? आहिस्ता आहिस्ता या अचानक? अब देखो, बालिग होने के लिए एक वक्त चाहिए, लेकिन बलूग अचानक होता है, उसके अंदर घंटे नहीं होते। तो थानी फरमाया कि विलायत तक पहुंचने के लिए कुछ वक्त लगता है, लेकिन जब विलायत मिलती है वो अचानक मिलती है। बात समझ आ रही? एक आदमी पैदा होता है, फिर खुराक खाता है, बड़ा होता होता ख़ास उम्र को पहुंचता है,
अचानक बालिग हो जाता है। इसी तरह एक आदमी गुनाह छोड़ते चलते चलते अचानक एक वक्त आता है अल्लाह उसको विलायत अता फरमाता। हकीम उल उम्मत हज़रत थानवी रहमतुल्लाह से किसी ने पूछा, हज़रत जब बंदा वली बनता है तो उसको खुद पता चलता है मैं वली बन गया हूँ या नहीं चलता? फरमाया जब बंदा बालिग होता है तो उसको पता चल जाता है मैं बालिग होता हूँ या कोई बताता है? कहा चल जाता है। फरमाया जिस तरह अचानक बलोगत से बंदा बालिग और पता चलता है मैं बालिग हो गया हूँ, जब अल्लाह विलायत देते हैं तो बंदे के कल्ब महसूस करता है कि मैं वली बनूँ। हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह अलैह अजीब अल्लाह पाक ने उलूम अता फरमाए थे। अल्लाह ने बहुत नवाजा हमारे अकाबिर को, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी अपने अकाबिर के उलूम में से कुछ हिस्सा अता फरमा दे। अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनु युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, अल्लाह खुद जुलुमात से नूर की तरफ ले आते हैं। क़ुरान करीम में दूसरे मकाम पर है, वलक़द अरसलना मूसा बिआयातिना, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने मौजज़ात और दलाइल देकर नबी बनाकर भेजा। और मूसा अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे काम क्या लगाया? अखरिज कौमक मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, ऐसी है आयत गलत तो नहीं? वलक़द अरसलना मूसा बिआयातिना अन अखरिज कौमक मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा और उनके ज़िम्मे काम लगाया कि आप ज़ुलुमात से नूर की तरफ निकालें। बात समझना, ज़ुलुमात से नूर की तरफ निकालें। अब देखो बज़ाहिर इन दोनों आयतों में टकराव है। एक आयत से पता चला कि अल्लाह ज़ुलुमात से नूर की तरफ खुद निकालते हैं, और दूसरी आयत से पता चला कि अल्लाह का नबी ज़ुलुमात से नूर की तरफ निकालता है। तो बज़ाहिर दोनों आयतों में टकराव है। हकीम उल उम्मत थानवी के उलूम देखें, वलक़द अरसलना मूसा बिआयातिना, इस आयत किताब मसाइल सुलूक पढ़े। मैं उलमा से बतौर ख़ास कहता हूँ बयानुल कुरान पढ़ें, और बयानुल कुरान की बैनुल कौसैन इबारत भी पढ़ें, और बयानुल कुरान के हाशिए मसाइल सुलूक भी पढ़ें। हमारे दूसरे शेख मौलाना अब्दुल हफीज़ मक्की साहब नबर अल्लाह मरकदहु, अल्लाह उनकी कब्र पर करोड़ों रहमत नाज़िल फरमाए, हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बयान कुरान में मसाइल सुलूक लिखे हैं, हज़रत ने सारे एक किताब में जमा फरमा के अलग किताब छाप दी। कितनी आसानी पैदा फरमा दी। मसाइल सुलूक का माना किस आयत से तसव्वुफ़ का कौन सा मसला साबित हो रहा है? तसव्वुफ़, तसव्वुफ़ के मसाइल कहाँ कहाँ से निकलते हैं? अब हम जोर देते हैं भाई आप बैत करें, मुर्शिद बनाएं, शेख से राबता रखें, शेख होना चाहिए। अब हज़रत थानवी के उलूम देख लें। अथानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं इसनादुल इखराज इलन नबी मा कौनुल मुखरिज हकीकी हो अल्लाह तआला, ज़ुलुमात से नूर की तरफ निकालने वाला वो तो अल्लाह है, तो फिर अल्लाह ने अपने नबी की तरफ निकालने की निस्बत क्यों की है कि ज़ुलुमात से नूर की तरफ आप निकालें? ये क्यों की है? इखराजुल इसनाद इलन नबी, इसनादुल इखराज इलन नबी मा कौनुल मुखरिज हकीकी हो अल्लाह तआला, ये ज़ुलुमात से नूर की तरफ निकालने वाला मुखरिज हकीकी वो तो अल्लाह की ज़ात है, तो फिर निकालने की निस्बत नबी की तरफ क्यों की है? हज़रत ने अजीब बात फरमाई है, फरमाए मुखरिज हकीकी अल्लाह है, इसके बावजूद नबी की तरफ ज़ुलुमात से नूर की तरफ निकालने की निस्बत करना, हाजा अक्वा दलीलिन अला अन्न लिश्शेख दखलन अजीमन फी तकमील मुरीद, फरमाते हैं इस बात की सबसे मजबूत तरीन दलील ये है कि मुरीद को जुलुमात से नूर की तरफ निकालने में और मुरीद को कामिल करने में शेख को बहुत बड़ा दखल होता है। हज़रत थानवी फरमा रहे हैं मसाइल सुलूक में, फरमाते हाजा अक्वा दलील अला अन्न लिश्शेख, ये बहुत बड़ी दलील इस बात पर है कि मुरीद के मुकम्मल होने में शेख की मेहनत को बहुत बड़ा दखल होता है। शेख की मेहनत को दखल होता है और उस दखल की वजह से फिर मुरीद दर्जे कमाल तक पहुंचता है। और अब देखो बच्चा छोटा सा होता है और बड़ा होता है, माँ कितना उसको कभी चूरी खिलाती है, कभी घी खिलाती है, कभी दूध पिलाती है, कभी नहलाती है, माँ को मेहनत होती है उसके बड़ा होने में, लेकिन जब बड़ा हो जाता है तो फिर वो माँ ही को आंखें निकालता है।
फिर माँ को कहता है तू कौन होती है, तद फरमाते हैं कि शेख की मेहनत से मुरीद कामिल होता है, और जब मुरीद को मुकाम मिलता है, शोहरत मिलती है, मुरीद को कुछ मिल जाए, वो समझता है शेख कौन होता है, शेख कौन होता है। पर अब इसलिए जब माँ की मेहनत से बंदा बड़ा हो, और बड़ा होकर के माँ क्या होती है, फिर अल्लाह उसके लिए जिल्लत के दरवाजे खोलते हैं। शेख की मेहनत से मुरीद किसी दर्जे पर पहुँचे, और फिर मुरीद के शेख कौन होता है, फिर उस मुरीद के लिए जिल्लत के दरवाजे खुल जाते हैं। हज़रत थानवी रहमत बड़ी अजीब बात ये फरमाई है। खैर मैंने अर्ज़ किया अल्लाह हम सब को अपनी विलायत अता फरमा दे, अल्लाह हमें बिदात और मासी की जुलुमात से निकाल के अल्लाह सुन्नत और नेक अमाल का नूर अता फरमा दे। मैंने एक हदीस मुबारक पढ़ी है और उसकी शरह मैं वो करता हूँ जो हमारे शेख हजरत शाह की मोहम्मद अख्तर नवर अल्लाह मरकदहू ने फरमाई। हर शेख का अपना ज़ौक़ होता है, हर बंदे का अपना ज़ौक़ होता है। हज़रत इस हदीस मुबारक की अजीब शरह फरमाई, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अर्रजुलु अला दीन खलीलिही फलयंदुर अहदुकुम मन युखालिल। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि हर बंदा वह अपने दोस्त के दीन पर होता है तो तुम्हें देखना चाहिए कि मैंने दोस्ती किस से करनी है। आम बंदा नहीं, खलील, खलील का माना अपनी ज़बान में समझो क्लोज फ्रेंड, जिगरी यार, जिसके बगैर बंदे को नींद नहीं आती। फरमाया कि ऐसा दोस्त रजुल अला दीन खलील ही, बंदा जिससे टूट के प्यार करता है, बहुत मोहब्बत करता है, तो बंदा उसके नक्शे कदम पे चलता है। तुम ये देखा करो मैंने दोस्ती किससे करनी है, बात समझना। हमारे शेख हकीम अख्तर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि तुम शेख को आम बंदा ना बनाओ, दोस्त बनाना ही है तो शेख को बना लो, जिगरी यार बनाना है तो शेख को बुला लो। लोग कहते हैं मैंने बैत भी की है लेकिन मुझे तकवा नहीं मिलता, मैंने बैत भी की है मेरी सलाह भी नहीं होती। पर मैं इसलिए नहीं होती कि बंदा खलील के दीन पर होता है, अगर तुमने शेख को खलील बनाया होता तो फिर तुम्हें सारी नेमतें मिल जाती। कैसी अजीब शरह फरमाई, फरमाया अपने शेख को अपना खलील बनाओ, अपने शेख को अपना आइडियल बनाओ, अपने शेख को जिगरी यार बनाओ, अपने शेख को क्लोज फ्रेंड बनाओ, अपने शेख को अपना दोस्त बनाओ, तो फिर आदमी जिससे प्यार करता है उसकी अदाओं पे जान देता है। अगर शेख से प्यार करोगे, शेख की अदाओं पे जान दोगे, जो उसका मसलक है वही तुम्हारा होगा, जो उसका मनहज है वही तुम्हारा होगा, जो उसका चाल चलन है वही तुम्हारा होगा, खुद बहुत ज़िंदगी बदल जाएगी। लेकिन शर्त एक आदमी अपने शेख को अपना खलील बना दे। हज़रत फिर अजीब मिसाल दी, हज़रत ने फरमाया कि सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना खलील मुंतखब किया था, तो फिर सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जान और माल हर चीज़ सिद्दीक पर यूँ फिदा किया है कि अल्लाह के नबी ने सिद्दीक के फिदा करने को ख़ुद महसूस किया है। अजीब बात फरमाई, फरमाया तुम शेख को खलील बनाओ और शेख पर सब कुछ लुटाओ, फिर शेख का कल महसूस करेगा ये मुरीद मेरा दीवाना है, ये मुरीद मेरा आशिक है, ये मुझसे कितनी मोहब्बत करता है, तो फिर शेख की दुआएं तुम्हारे साथ ऐसे मिलेंगी जैसे हज़रत सिद्दीक ने हजूर को खलील बनाया और सब कुछ पैगंबर पे लुटा दिया। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया लोगों ये बात अच्छी तरह याद रखो, माल अहद ने इंदना या दन इल्ला वक़्त का फ़ैना हो, हम पर जिसने एहसान किया हमने बदला दे दिया है, मा सिवा सिवाय सिद्दीक अकबर के इसका बदला क़यामत के दिन खुदा ही देगा। अब हजरत पर मान लेंगे जिस तरह हजूर के दिल पर यूँ सिद्दीक आ गया था ना, मुरीद को चाहिए अपना सब कुछ लिटाकर अपने शेख के दिल पर यूँ छा जाए, फिर देखना शेख की दुआएं मुरीद को बदलती कैसे हैं। अल्लाह हम सब को ये बातें समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हम सबको दीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए। खैर मैंने आज की मजलिस में यही बात समझाई है कि दो बातों का हम ख्याल करें, नंबर एक अल्लाह की विलायत की दुआ करें, अल्लाह में विलायत आमा नहीं बल्कि विलायत खासा अता फरमाए। नंबर दो अपना दोस्त आम बंदे को न बनाएं, दोस्त बनाए तो दीनदार को बनाएं, दोस्त बनाए तो अच्छे आदमी को बनाएं। और मशहूर अरबी का एक शेर है आपने सुना होगा, अनिल मर इला तसअल वाबसिर करीना हो फ़इन्नल करीना बिल मुकारिन मुहतदी। अगर किसी बंदे के बारे में ये देखना हो ये बंदा कैसा है, उस बंदे को न देखो, उस बंदे के दोस्त देखो, क्यों बंदा हमेशा दोस्त उन्हें ही बनाता है जिनसे बंदा प्यार करता है। ऐसा कभी नहीं होता कि बंदे के मिजाज में तकवा हो और दोस्त फासिक हो, ऐसा कभी नहीं होता।
ऐसा कभी नहीं होता जैसा बंदा खुद होता है, ऐसे ही उस बंदे के दोस्त होते हैं और ऐसे ही उसके चाहने वाले होते हैं। मैं बहुत सारी बातें ऐसी सुनाता रहता हूँ कि बात शादी को ताज्जुब भी होता है कि मौलाना साहब ने कैसी बात कह दी है। ये इल्मी लताइफ तो चलते हैं, हमारे घर में भी चलते हैं, बाहर भी चलते हैं, आपसे भी चलते हैं। मुझे ये बात इस बात पर याद आई कि जैसा बंदा खुद होता है वैसे उसके दोस्त होते हैं। ये भी मैं यहाँ पे आ रहा था, ये मगरिब की नमाज के बाद का हमारे घर का लतीफ़ है, मैं आपको सुनाने लगा। मैंने भी अवाबीन पढ़े, अवाबीन के बाद आना था तो मैंने घर वालों से कहा पानी लाओ, वो ठंडा पानी लाए। मैंने चार कात पढ़े, अभी दो कात पढ़ने थे, जब मैंने सलाम फेरा तो उसमें मेरी घर वाली ने थोड़ा सा पानी पी लिया। बीवी खामिद का ताल्लुक ऐसा होता है, मैं जब पानी पीने लगा तो उन्होंने पानी तो पिया था, तो मुझे फट उन्होंने कहा कि मोमिन के जूठे में शिफा होती है। मतलब यह था कि मेरा जूठा लेकिन इसमें शिफा है। मैंने आगे मजाक में कह दिया, मैंने कहा मोमिन हो तो तब है ना। उसने जवाब कह दिया, जवाब सुनने वाला, उसने कहा जैसे आप हैं वैसे ही हम हैं, अत तय्यबात व लित्तय्यबीन। अगर आप ठीक मोमिन हैं तो हम भी ठीक हैं, अगर आप ठीक नहीं तो हम भी ठीक नहीं। अब ये घरों में तब होता है जब घरों में इल्मी ज़ौक हो। इल्मी ज़ौक हो तो फिर लताइफ बाहर से नहीं, घर से इल्मी लतीफ़े फूटते। इल्मी लताइफ और मुस्तकिल किताबें लिखी पड़ी हैं। मैं खैर ये बात अरसे कर रहा था, अब देखो इल्मी ज़ौक हो ना तो बात कैसे लतीफ़े बनती है, और जब इल्मी ज़ौक ना हो तो उसको आदमी ज़ौक कहाँ से पैदा करे। और बहुत सारे ऐसे इल्मी लताइफ होते हैं कि सामने अगर बाज़ौक ना उसको लतीफ़ा समझ नहीं आता, फिर लतीफ़ा समझाने की तशरीह करने पड़े तो बंदे का दिल ही टूट जाता है, इसको क्या समझाए, बंदा इसको क्या समझाए। लताइफ इल्मिया में इब्न जौज़ी ने एक वाक़या लिखा, कहते घर में शादी थी और घर वालों ने पाबंदी लगाई जो मस्तूरात का जगह है खाना खाने के लिए वहाँ मर्द कोई ना जाए, पाबंदी थी। तो हर शादी में कुछ लोग तुफैली होते हैं, बगैर बिन बुलाए आते हैं, जहाँ शादी वहाँ खाने के लिए पहुँच गए। एक तुफैली था, वो हमसाये के घर से सीढ़ी थी, तो हमसाये की सीढ़ी से उनकी छत के ऊपर आया और औरतों की जहाँ दस्तरखान था वहाँ आने लगा, और घर वाले ने देख लिया, उसने पकड़ा, बस तुझे नज़र नहीं आता कि आगे औरतें हैं, और हमने मना किया कि ख्वातीन के दस्तरखान पर मर्द ना आए। उसने कहा लक़द आलम तमालना फी बनात का मिन हक। अब ये तुम्हें समझ आए ना ज़ौक को, फिर लतीफ़े का मज़ा आता है ना, वरना लतीफ़ा सुनाना खुद लतीफ़ा बन जाता है, ये खुद लतीफ़ा बन जाता है। उसने कुरान की आयत क्या पढ़ी, लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे और उनकी कौम में बीमारी थी मर्दों से बदफेली करने की, अल्लाह ने अजाब देना था तो फरिश्ते भेजे और खूबसूरत मर्दों की शक्ल में आए, और वो उनकी कौम बदकिरदार थी, वो उनकी तरफ दौड़ी, तो लूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाउलाए बेदी हाउलाए बनात ना थोर लगो, अगर तुमने अपनी ख्वाहिश पूरी करनी है तो सारी मुसलमान कलमा की औरतें मेरी बेटियाँ, निकाह करो, फिर अपनी ख्वाहिश पूरा करो, ये मर्दों की तरफ क्यों दौड़ते हो। तो उनकी कौम ने कहा था लक़द आलम तमालना फ़ी बनात के मिन हक, लूत तो जानता है कि हम तेरी लड़कियों के लिए नहीं आए, वो तो उनने एक बात की थी ना, लेकिन तुफैली ने वही इल्मी बात की, लक़द आलम तमालना फ़ी बनात के मिन हक, हमें तुम्हारी बेटियों से गर्द नहीं है, हमने खाना खाना है। अब माना समझ आया, तुमने कहा हमें तुम्हारी मस्तूरात से गर्द नहीं है, हम तुफैली लोग अभी खाना खाना है, तुम छत को तुम यहीं से खा के निकल जाएंगे। लतीफ़ा सुनाने के लिए भी सामे का शौक होना बहुत ज़रूरी है। ये लतीफ़ा सुनाना ये खुद लतीफ़ा बन जाता है, और बंदे को सुनाकर भी एहसास होता है कि मैं लतीफ़ा क्यों सुनाया, खुद बंदे को शर्म आती कि मैं लतीफ़ा क्यों सुनाया। खैर मैं अर्ज़ कर रहा था अल्लाह ताला हम सब को विलायत खासा अता फरमाए, और विलायत खासा मिलती है तकवा और गुनाहों के छोड़ने से। मैं भी तौबा करता हूँ और आपको गवाह बनाकर करता हूँ, और आप भी तौबा करें कि या अल्लाह जितने हमने गुनाह किए अपने कर्म से माफ़ फरमा। लोग गुनाहों पर गवाह बनाते हैं ना, हम तौबा पर गवाह बनाते, लोग गुनाहों पर गवाह बनाते हैं, मिलकर फिल्म देख ली ये गुनाहों पर गवाह बनाया, मिलकर शराब पी लिया ये गुनाहों पर गवाह बनाया, गुनाह किया था खुदा ने पर्दा डाला, सुबह अपने दोस्त को बता दिया कि मैंने ये गुनाह किया, इसने अपने गुनाह पर गवाह बनाया। हम गुनाह पर नहीं, हम अपनी तौबा पर गवाह बनाते हैं। मेरी तौबा पर आप गवाह बन जाएं, आपकी तौबा पर मैं गवाह बनता हूं, और अल्लाह से हम तौबा करें कि या अल्लाह हमने आज तक जो आपकी नाफरमानी की हमें माफ़ फरमा दें। बस।
और हमारे शेख रहमतुल्लाह फरमाते थे कि विलायत घंटों में नहीं सेकंड में मिलती है। विलायत के लिए बहुत बड़ा वक्त नहीं चाहिए, एक बार सिद्ध के दिल से तौबा करें फौरन विलायत मिल गई फौरन। अत्ताइब में नज़म्ब कमल्ला जम्बला हो, गुज़श्ता गुनाहों पर अल्लाह खत तनसीख खींच देते हैं, पिछले ख़त्म हो गए। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यूँ नहीं है कि दोबारा गुनाह करें और फिर तौबा करें तो अल्लाह फरमाए तेरे पिछला माफ़ किया तूने फिर किया, अल्लाह यूँ नहीं फरमाते फिर माफ़ करते, फिर गुनाह करें फिर तौबा करें, अल्लाह यूँ नहीं फरमाते तूने फिर किया फिर कहता है तो फिर माफ़ करते। ये हम हैं, कितनी बार तुझे माफ़ करूँ, कितनी बार तुझे छोड़ूँ, कितनी बार तेरे साथ ये करूँ, अल्लाह का निज़ाम यूँ नहीं है, अल्लाह हर बार बंदे को माफ़ फरमाते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कुल बनी आदम, अल्लाह के पैगंबर फरमाने अलखताउन, आदम की औलाद ये ख़ता करती है, वखैरुल खताईन तवाबून, ख़ता ये मुबालगा है कसीरुल ख़ता, तवाब मुबालगा है कसीरुत तौबा, जो आदमी बहुत ख़ताएँ करता है और फिर वो बहुत तौबा भी करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को तौबा करने वाला बंदा बहुत महबूब है। बस हम एहतमाम करें और गुनाहों से बचने की भरपूर कोशिश करें। अल्लाह मुझे भी तौफीक अता फरमाए, अल्लाह आपको भी तौफीक अता फरमाए, जिक्र फरमाए। لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه مبارك وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم
इल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलि असहाबिही व बारक व सल्लम। अल्लाह जल्ला जलालुहु व तआला शानुहु व अम्मा नवालु। अल्लाहु अल्लाह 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 हु अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलि व सहाबिही व बारक व सल्लम। अल्लाह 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 अल्लाह
محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم بيت والے ساتھی قریب آ جائیں